ब्लू स्टार का डिफ्यूज देखने के लिए आए थे। ये कूलिंग नहीं कर रहा है, एम्पियर 1.3 दे रहा है, चालू है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा है। ये 20 मिनट से चल रहा है लगभग। इसमें अभी 22 और 23 टेम्परेचर बता रहा है। कूलिंग इसमें ना के बराबर है, बिल्कुल है ही नहीं कूलिंग। तो चलिए फिर इसकी गैस को निकालते हैं, इसके फिल्टर को बदलते हैं और इसमें गैस दोबारा से डालते हैं और इसका काम शुरू करते हैं। प्रेशर मशीन नया लगा दिया। चार्जिंग बॉल यहाँ से
चल नहीं बट्टी दे अभी नहीं चल रही आज यही से चालू है मैं बता दिए तक जाओ लोगों से लो पहले पढ़ाई होता है चालू करो। -5.7 बढ़िया।